अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम सलीम अली है और मेरे चैनल का नाम है सलीम गोट फार्म। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि बकरियों की डिवर्मिंग किस तरह से करते हैं। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि आप अपने जानवरों को भरपूर मोटा ताज़ा करने के लिए मुख्तलिफ़ तरह के न्यूट्रेंट्स और दाना और पेट भरकर चारा तो देते हैं, लेकिन इसके बावजूद जानवर दिन ब दिन कमज़ोर होता जाता है, इसकी भूख में कमी आती है और इसको बाल चढ़ की बीमारी होती है। तो दोस्तों, आपको यहाँ पर ये बताता चलूँ कि इस जानवर की डिवर्मिंग होने वाली है। डिवर्मिंग की डेफिनेशन इस तरह से करते हैं कि जानवरों के अंदरूनी और बैरूनी पैरासाइट को मारना डिवर्मिंग कहलाता है, और इसके लिए जो मेडिसिन इस्तेमाल की जाती है उसे डिवर्मर कहते हैं। मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा डिवर्मर इस्तेमाल होते हैं जो मुख्तलिफ़ नामों से आते हैं। यहाँ पर मैं आपको ये बताता चलूँ कि हर डिवर्मर का ये काम नहीं होता कि ये पैरासाइट को किल कर सके, क्योंकि जानवर के अंदर मुख्तलिफ़ किस्मों के पैरासाइट होते हैं जो कुछ पर ही डिवर्मर काम करते हैं और बाकी जो रह जाते हैं वो जानवर का इसी तरह से खून चूसते रहते हैं। लिहाजा आपको डिवर्मर सिलेक्शन करते वक्त एक अच्छे डिवर्मर की सिलेक्शन करनी चाहिए जो कि आपके जानवर के तमाम अंदरूनी यानी कि इंटरनल और एक्सटर्नल बैरूनी पैरासाइट को मारने की ताकत रखता हो। अंदरूनी पैरासाइट्स में अगर मैं आपको बताऊं तो उनमें नंबर 1 पे आता है हमोचेंस कंटोटस, ट्राइगोस्ट्रोंगा आइलस, आस्ट्रटेजा कूपरिया। इसी तरह लीवर फूलक यानी ये लीवर में रहता है और सेहत को नुकसान पहुंचाता है। लंगवोरम ये पैरासाइट बकरियों के फेफड़ों में रहता है। बाकी जो हेमोचेंस कंटोटस, ट्राइगोस्ट्रोंगाइलस, आस्ट्रटेजा और कोपरिया ये पैरासाइट जानवर के पेट में रहते हैं, यानी ये जानवर के न्यूट्रेंट्स को चूसते हैं और खून को चूसते रहते हैं और जानवर को मोटा ताज़ा होने नहीं देते, क्योंकि जब ये तमाम के तमाम ग़िज़ाई अज्जा जो हैं ये चूसते रहेंगे और खून को चूसते रहेंगे तो जानवर मोटा ताज़ा किस तरह से हो सकता है। अब इसके बैरूनी पैरासाइट में मैं आपको बताता चलूँ कि इनमें जुएँ, पिस्सू और चीचड़ ये आम तौर पर जानवरों की खाल में घुसे रहते हैं और जानवर का खून चूसते हैं। दोस्तों, जब जानवर की डिवर्मिंग हम करते हैं तो इसकी बैरूनी जिल्द के लिए यानी जुओं, चीचड़ और पिस्सुओं के लिए हमें एवरमेक्टिन का इंजेक्शन लगाने को बोला जाता है। लेकिन आपको यहाँ पर मैं ये बताता चलूँ कि अगर हम जानवर को ज़्यादा इंजेक्शन पर रखेंगे तो इसका इम्यून सिस्टम वीक से वीक होता चला जाता है। तो लिहाजा आप जितना जानवर को इंजेक्शन से दूर रखेंगे उतना ही जानवर का इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग होगा। अब दोस्तों, जो स्क्रीन पर आपको डिवर्मर नज़र आ रहा है इसका नाम अबेंटिन है। इसके अंदर ट्रिक्लाबेंडाजोल और अल्बेंडाजोल और एवरमेक्टिन ये तीनों चीज़ें आती हैं। यानी एवरमेक्टिन का साल्ट जो है आपको पता है कि ये जानवर की बैरूनी जिल्द के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी जुओं, चीचड़ों और पिस्सुओं के लिए ये कारगर होता है। और इसी तरह से ट्रैक्लोबेंडाजोल और अल्बेंडाजोल ये दोनों साल्ट जानवर के अंदर जितने पैरासाइट होते हैं उन सब के लिए कारगर है। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं अब आपको इसका बता देता हूँ कि आपको डिवर्मिंग किस तरह से करनी चाहिए। दोस्तों, ये आपने अपनी बकरियों या बकरों को जो आप कुर्बानी के लिए तैयार कर रहे हैं, आपने 2 घंटे पहले इसको कुछ ना दिया हो, यानी अगर आप सुबह के टाइम करें, खाली पेट करें तो ये नहायत ही अच्छा है। और अगर आप दोपहर के वक्त करते हैं तो 2 घंटे पहले आपने खाने के लिए जानवर को कुछ नहीं देना। और पीने के लिए आपने साफ़ सुथरा पानी रखना है। गुड़ का इस्तेमाल बेशक आपने करना होगा तो कर लें, नहीं करना तो ना करें। इसके लिए आपने दूध देने वाली जो बकरियां हैं और जो प्रेग्नेंट बकरियां हैं
इनके लिए आपने ये इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करवाना। और बाकी इसकी क्वांटिटी जो है वो जानवर की 10 केजी के हिसाब से 1 ml इन्होंने रिकमेंड किया है और 25 डिग्री पर आपने दोबारा इसको रखना है, यानी फ्रीज़र वगैरह के अंदर आपने सेव नहीं करना। अगर आप फ्रीज़र वगैरह में सेव करते हैं, टेम्परेचर इसका मेंटेन नहीं रहता है, तो नेक्स्ट टाइम के लिए आप इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। इस वजह से कोशिश आपने ये करनी है कि 25 डिग्री टेम्परेचर पर ही रखना है और 10 केजी के लिए आपने 1 ml ही देना है। यानी अगर आपकी बकरी 40 केजी है तो आपने 4 ml ही देना है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।